ठीक मिठू नू उड़ना सिखा चल। सुन तो गलती है क्या? हाँ? मुझे एक बात बता, कोई रोटी खिलाया मैं से, हाँ? कोई तरकारी बनाया मैं से, तो फिर क्या किस बात हेलो की मिठी, हेलो अब मिठी, ये तो सच्चा झूठा समझ में आ गया ना, है ना? हेलो। बस अब इस हिसाब से गेम खेलना। चा आप और हम दोनों, मैं और रश। हाँ कर लो। क्या चीज को लेके? नहीं आप लोग बैठे हैं, मेरे साथ बैठे हो 2 मिनट। चलो कोई दिक्कत अरेस्ट कर लेंगे ना। अब आपसे हम बात करें हैं रिगार्डिंग है कि मैंने इधर कम हियर यस यस यस। मिठू तू भी उड़ के दिखा, तेन उड़ना नहीं आंदा? लिपस्टिक ला के बैठ जाता है चुप करके गूंगा बन के। मिठी तू लिपस्टिक लाई है? मिठू उड़ के दिखा। हाँ हाँ वेरी गुड। तेरे को नहीं उड्डे जाना, वेख घुम भी आई वो देख। ना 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 इम्पॉसिबल, तू नहीं उड़ सकता, तेरा नहीं कुछ हो सकता मिठू। आय हाय आय हाय आय हाय। नहीं तू नहीं उड़ सकता, तू तो निकम्मा ही है। मिठी तू उड़ के दिखा। वेरी गुड। मिठू तू उड़ के दिखा, तेरे को तो उड्डिया ही नहीं जाना घोग्या जिहा। नहीं उड्डिया जाना, नहीं उड्डिया जाना। चल मिठी तू उड़ के दिखा। मिठी शाबाश वेरी गुड। हाँ घोगे सीख ला कुछ, तू भी उड़ हुण। ओ वेरी गुड वेरी गुड। फाइनली मिठू ने उड़ के उड़ाया। मिठू आ देख, वो अपने ठिकाने ते आ जाती, तू भी आके दिखा। खेडिया खेडिया करते हैं बच्चे दोनों। इन्नी मुश्किल उड्डिया, मैं कहा मिठू उड़ के दिखा, उड़ के विखा, बेचारा एवें एवें करी जावे। ये लोग ने खाना स्टार्ट किया ना, खाना दे नहीं रहे। मिठे खाना दे नहीं रहे। कहानी में ट्विस्ट। मैंने पूछा नहीं लेकिन